Tirupurawo tabung pulla asuk kotor asuk kebang khlai kap sirap sokpaikya Tirupurawo puja kokte mamman bisingte Israelnia PS ni bising khobja Israelnia railway station no Mia October chidok salmari sharik chanjani jorawo special task force ni thaniwo puja kokte manma bai naichere mankha kebangma kap sirap manno kokte mawo shawi mankha 600 packet 150 cup syrup bottle khobai jotoi 90,000 cup syrup sokpaikya Tirupurawo obonse sikang obo haiklai kotor cup syrup sokpaiya khon Delhi ni simi Agartala fight tangnai maltujak malkhungo nache thaniwo mankha or nache thaniwo tongo police tai special police task force suspected bogiwo nacheri mankha asuk kabangma cup syrup hapangni rangmariwo obo 2 crore ungimano phiaba hatiwo rang morok 10 crore slapun kabang ungimano shaka police Tripura hasina kefe kre Tripura snam thanibo obahai nachermong finance halobo tongnai shaka police naneji kinema philibo क्या हुआ एनीवे तो गुड इवनिंग एवरीवन अभी त्रिपुरा में ये जिरानिया सब डिवीजन में जिरानिया पीएस के अंदर में ये रेलवे स्टेशन आता है तो यहाँ पे लगभग 600 बैग ये पूरा एक बैग है एक बैग में लगभग 150 कप सिरप का बॉटल है इस कप सिरप का तो ये पूरा मिला के लगभग 600 है तो अप्रोक्सीमेटली 90,000 के आसपास का कप सिरप बॉटल यहाँ पे सीजर हुआ है एंड इस सीजर के अकॉर्डिंग केस भी दर्ज किया गया है और उसके अकॉर्डिंग इन्वेस्टिगेशन चल रहा है अभी हम लोग इसके ये अभी तक का त्रिपुरा का सबसे बड़ा सीजर है वन ऑफ द बिगेस्ट सीजर तो इसके लिए अभी इन्वेस्टिगेशन होगा और इन्वेस्टिगेशन के अकॉर्डिंग जो भी तथ्य सामने आएंगे उसके साथ साथ आप लोगों को अवगत किया जाएगा और इसमें जो पुलिस है वो इन्वेस्टिगेशन में कोई कमी नहीं छोड़ेगी और इस तरीके ये सोर्स हम अभी रिवील नहीं कर सकते हैं क्योंकि ये कॉन्फिडेंशियल सोर्स है तो बट ये जो भी रिलायबल सोर्स था उसके लिए हम वेरी थैंकफुल टू आवर सोर्सेज लेकिन अभी इस तरीके का कोई भी इस तरीके का बड़ा कंसाइनमेंट या कुछ भी होता है तो आप बेझिझक होके हमें अपना इनपुट दे सकते हैं और हम उस पे आप किसी भी आइडेंटिटी को बिना रिवील किए हम इन फ्यूचर भी इसी तरीके से त्रिपुरा के लोगों की सेवा करते रहेंगे और त्रिपुरा को नशा से मुक्त बनाने के लिए थैंक यू इसका तो जो बॉटल वैल्यू है जो इस पे लिखा हुआ है उसके अकॉर्डिंग ये लगभग 2 करोड़ का है लेकिन इंटरनेशनल मार्केट में इसका वैल्यू अराउंड 10 करोड़ के आसपास है अभी ये तो हमें नहीं पता ये इन्वेस्टिगेशन के दौरान हमें पता चलेगा इन्वेस्टिगेशन के बाद जैसा होगा हम आगे भी आप लोगों को अपडेट करते रहेंगे इंफॉर्मेशन हमें सोर्सेज से मिला और भी दूसरे यूनिट है उनको सोर्सेज से मिला है तो अभी वो जो भी है वो हम लोग जो भी है वो इन्वेस्टिगेशन में होके आएगा तो ये अब कोर्ट डिसाइड करेगी आगे क्या স্যার আজকে জিরানিয়া রেল স্টেশনে কি হয়েছে স্যার আজকে আমাদের কাছে একটা ইনপুট আসে যে দিল্লি থেকে আগরতলাগামী ট্রেনের মধ্যে কিছু নার্কো আইটেমস আসছে তো অ্যাকর্ডিংলি আমাদের ত্রিপুরা পুলিশ এবং স্পেশাল টাস্ক ফোর্স আমরা উপস্থিত থাকি এখানে জিরানিয়া স্টেশনে আসার পর আমরা ট্রেনটা যেই আসলো আমরা আমাদের সাসপেক্টেড যে বগিটা আছে ওটা সার্চ করার পর আমাদের কিছু এখন এসকফ জাতীয় কিছু নার্কো আইটেমস পাওয়া গেছে তো এগুলো আমরা এখন কাউন্টডাউন করছি লোডিং আপনারা দেখতে পাচ্ছেন যে লোডিং আনলোডিং চলছে এখন এটা কি মালবাহী ট্রেনে এসেছে স্যার এটা মালবাহী ট্রেন থেকে এখন কোয়ান্টিটি বলা সম্ভব হবে কি এখন চলছে এখন কন্টিনিউ আমরা চলছে আনলোডিং চলছে এখন কোয়ান্টিটিটা আমরা পরবর্তীকালে জানাতে পারবো ইনভেস্টিগেশন চলছে স্যার এখানে অনেকগুলো পেটি দেখা যাচ্ছে এক পেটিতে মোট কয়টা করে কফ সিরাপের বোতল আছে আমরা প্রিলিমিনারি যেটা দেখেছি এক পেটিতে প্রায় 150টা আমাদের বোতল পাওয়া গেছে তো বাদ বাকিটা আমরা কাউন্ট করার পরই থ্যাংক ইউ